extending heartiest wishes of Gandhiji. Today I stand before you to talk about a great man who changed the course of history and left an indelible mark on our nation. Mahatma Gandhi, as we know, father of our nation. His life, teachings and principles continue to inspire generations even today. We celebrate Gandhi Jayanti on 2nd October every year to commemorate the birth anniversary of our great leader, who played a significant role in India's struggle for independence. Mr. Mohandas Karamchand Gandhi was a man of simplicity, truth and non-violence. He believed in the power of peaceful protest and civil disobedience. So on this Gandhi Jayanti, let us all remember the values for which this great leader stood for. Let us strive to be more compassionate, tolerant and inclusive in our thoughts and actions. Gandhi Jayanti is not just a day to remember the past, but also a day to embrace the teachings of Gandhiji and work towards a better future. Let us take inspiration from his life and strive to make a positive difference in the world just as he did. And Sri Lal Bahadur Shastri was born into a humble family on October 2, 1914 in Nogalshire, Uttar Pradesh, India. His father, a school teacher, died when he was about 2 years old. He spent his childhood in poverty. On June 9, 1964, Lal Bahadur Shastri took over the role of India's Prime Minister, succeeding Jawaharlal Nehru. मोहनदास करमचंद गांधी से बापू महात्मा गांधी और भारत को अंग्रेजों की बेड़ियों से मुक्त कराने की कहानी की पहली नींव रखी गई भारत से कहीं दूर दक्षिण अफ्रीका में, जहां गांधी जी को नस्ल भेद का शिकार होना पड़ा। What are you doing here? I think you're in the wrong compartment. Excuse me, ma'am. This is my seat. I have duly paid for my ticket. Yes. How dare you enter this coach? It's for people like us, the elite class. Ma'am, I am an honest person, a firm believer of truth and peace. I am speaking the truth. Here, this is my ticket. Don't you understand English? Wait, let me call the TT. Sir, would you please come here? Yes, what's the matter, ma'am? Look at the audacity of this coolie trying to travel in the elite class. How dare you, you black idiot! Get out right now! Don't you know your class? Leave the compartment right this moment. यह सरासर अन्याय है। क्या मेरा रंग मुझे अंग्रेजों से अलग कर देता है? क्या मेरी जाति मेरी योग्यता पर उंगली उठा सकती है? मैंने ऐसा तो नहीं सोचा था। अंग्रेजों ने यह ठीक नहीं किया। मैं इसका जवाब दूंगा, परंतु हिंसा से नहीं, सत्य को अपनी ढाल और अहिंसा को अपनी तलवार बनाकर। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आज 2 अक्टूबर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्मदिन है, साथ के साथ लाल बहादुर शास्त्री का जन्मदिन है। उनके जीवन दर्शन को बच्चों ने अपनी स्पीचेस और नाटक के थ्रू, नाटक के द्वारा इसका मंचन किया। बहुत ही उत्तम तरीके से इन सारे बच्चों को मैं अप्रिसिएट करता हूँ उनके एफर्ट्स को, कि उन्होंने बहुत छोटे से नाटक के द्वारा गांधी जी का पूरा जीवन दर्शन, और ये दोनों महानुभाव जिनका जन्मदिन 2 अक्टूबर है, इसमें तो सिमिलरिटी है ही है, उनके व्यक्तिगत जीवन और उनके सिद्धांत, इन दोनों में भी बहुत ज्यादा सिमिलरिटी समानता है। दोनों ने ट्रूथ को अपने जीवन में सबसे ज्यादा महत्व दिया, सिंप्लिसिटी को सबसे ज्यादा महत्व दिया, त्याग को सबसे ज्यादा महत्व दिया। लाल बहादुर शास्त्री एक पब्लिक लाइफ में होने के बावजूद भी उन्होंने अपने जीवन में त्याग का परिचय दिया। बहुत सारे ऐसे सरकारी संसाधन थे जो उनको प्रधानमंत्री के तौर पर उनके लिए थे, लेकिन उन सब का उन्होंने त्याग किया। आज के समय में आप देख रहे हैं जो देश हिंसा का पालन नहीं करते वो कितनी लड़ाई में, चाहे वो ईरान इराक के बीच युद्ध हो, चाहे वो अफगानिस्तान में युद्ध हो, चाहे इस समय रसिया और यूक्रेन के बीच का युद्ध हो, चाहे विश्व के किसी भी भाग में कोई युद्ध हो, अगर आप अपने मन से सोचें तो आपको पता लगेगा कि क्या युद्ध के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं था। तो आपको पता लगेगा जरूर रास्ता था। जैसे हम अपने जीवन में जब कभी अपने मित्रों से या कभी परिवारजनों से झगड़ा कर लेते हैं, उसके बाद ये सोचते हैं कि हमने अगर
बेटा आप रेज में ये वाला स्टेप न लिया होता तो शायद हमें इतना मानसिक तनाव न होता, इसका रास्ता उसी समय निकल गया होता। हम अपने परिवार में भी देखते हैं, दोस्तों के साथ भी देखते हैं कि दूसरा रास्ता हमको हमारे पास रहता है लेकिन क्षण भर में वो रास्ता हम अपनाते नहीं, दूसरे रास्ते पे जहां मार पीट हो उस रास्ते पे चले जाते हैं। उस युग पुरुष महात्मा गांधी की जन्म जयंती मना रहे हैं जो सिर्फ हमारे राष्ट्रपिता ही नहीं अपितु जिन्होंने पूरे विश्व को शांति का पाठ सिखाया व हमें अपने कार्यों में स्वावलंबी होने का संदेश दिया ताकि देश तरक्की कर सके। आज ही हम उस महापुरुष की भी जन्म जयंती मना रहे हैं जो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री होने के बावजूद सादगी की मूर्त थे, जिन्होंने हमारे देश को जय जवान जय किसान का नारा दिया था। मैं ऐसे लाल बहादुर शास्त्री जी को भी नमन करता हूँ। आज के इस कार्यक्रम में पधारे हुए परम सम्माननीय वाइस चांसलर सर प्रोफेसर श्री डी के राय, सम्मानित शिक्षकगण व समस्त विद्यानुरागियों को धन्यवाद देता हूँ। आशा है कि हम आज के इस दिन गांधी दर्शन व शास्त्री जी की सीख को अपने जीवन में आत्मसात करेंगे। धन्यवाद। भारत माता की जय।